Good morning, friends. How are you? You are all welcome in our today's session. And this is a session in which I am going to explain you the different aspects related to the quadratic equation. And topic for today's session is sum and product of the roots. Okay? Very important session. If you are targeting your MBA entrance examination, right? So let me just start with this session here. Let us take the points one by one. The first thing is that suppose any quadratic equation is there, that's ax square plus bx plus c equal to 0, right? So agar hame sum of the roots lena hai, sum of the root means alpha plus beta. If alpha and beta are the roots of the equation, so sum of the root is alpha plus beta, that's always equal to minus b upon a. Matlab, minus coefficient of x divided by coefficient of x square. And if you have to take the product of the roots, that is alpha into beta, that is equal to c upon a. So ye hamare do basic se formulae hote hain. One is sum of the roots and the second one is product of the roots. Okay. Before stating you further, let me just state you about the new batches that are going to be started here on Unacademy. Starting from today, 5th of January, this is CAT 2022 weekday evening batch. And today also from 5th of January, CAT and other management entrance test 2022 batch for engineering students and graduates, in which these are the educators, Praveen Tyagi, Ravi Manoram and Nilanjan Datta. Okay. One more big announcement to you. Today is the last date of 5th of January. If you are targeting 2022 CAT, right? So today is the last date. You can get 22% off on your Unacademy subscription. So for that, aap mera referral code use kar sakte hain. You can use my referral code, that is DN10. Or DN10 use karke. You will get a 22% discount in your subscription on Unacademy. Similarly, if you are targeting GDPI and VAT preparation for CAT and OMET 2021-22, so there is a big announcement here. You can avail 100% scholarship on that. For more details, you can log in to the website unacademy.com in GDPI and VAT for CAT and OMET. So here, you can prepare with experts, get 3 mock sessions each of the GD. Knowledge sessions are also there, personalized feedback session, additional online sessions. So all these benefits are available to you under this session. Unacademy MBA Championship is there. You can get 10 times of the subscription that you have paid. Similarly, for CAT 2021 droppers, if you are targeting CAT 2020-22. ठीक है, तो उस केस में इफ योर स्कोर इज मोर देन 80% तो यू विल गेट एन डिस्काउंट ऑफ 30%, यू विल गेट ए स्कॉलरशिप ऑफ 30%, बट दैट इज अवेलेबल ऑन ए परचेज ऑफ 1 ईयर और अबोव प्लस सब्सक्रिप्शन. तो दिस ऑफर इज अवेलेबल ऑन द प्लस सब्सक्रिप्शन, राइट? तो दैट इज सम इंफॉर्मेशन. Now, let me just explain with our session. Let me just start with the session. That's also the doubt, ask a doubt facility is also available there. So, ab aap is facility ko desktop pe bhi use kar sakte hain. Okay, let us just start with our session. Jaise abhi maine aapko bataya ki sum of the root is alpha plus beta, you can say minus b upon a, and product of the root alpha into beta is c upon a. Jaise for example, my equation is there. 2x square plus 5x minus 1 equal to 0. One quadratic equation is there. तो अगर आपने sum of the root find करना है alpha plus beta, तो this is minus b upon a. और अगर आपको product of the root find करना है alpha into beta, तो that is c upon a. तो ये हमारे basic से formulas होते हैं, correct? अब देखिए, इसको यूज करके हम different types of questions start करते हैं. Let me start with the first type of question here. So here equation is there, that alpha beta are the roots of this equation, and this equation is x square plus x minus 7 equal to 0. And we are supposed to find the value of alpha square plus beta square.
करेक्ट। आप देखिए, व्हेन यू जस्ट ऑब्जर्व दिस इक्वेशन, सिंस अल्फा बीटा जो है वो इस इक्वेशन के रूट्स हैं, तो टू थिंग आई कैन से, फर्स्ट वन इज अल्फा प्लस बीटा, दिस इज इक्वल टू माइनस बी अपॉन ए, और सेकेंड वन इज अल्फा इंटू बीटा, दैट्स इक्वल टू सी अपॉन। ये दो हमारे बेसिक से फॉर्मुलेज हैं, अल्फा प्लस बीटा एंड अल्फा इंटू बीटा। तो व्हाट आई कैन से, इस इक्वेशन में सम ऑफ द रूट जो आएगा वो आएगा -1, और सिमिलरली अगर आप यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स फाइंड करेंगे तो ये बनेगा सी अपॉन ए, दैट्स इक्वल टू -7। करेक्ट। अब जैसे हमें फर्स्ट स्टेटमेंट में फाइंड करना है अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर, तो देखिए इसके लिए हम फॉर्मूला यूज करते हैं, वी यूज दिस फॉर्मूला ए प्लस बी स्क्वायर। तो यू नो दैट ए प्लस बी स्क्वायर इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab। ठीक है, अभी हमें रिक्वायर्ड है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर का वैल्यू, तो दिस इज इक्वल टू ए प्लस बी होल स्क्वायर -2ab, ये इसके इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो इट मींस अगर हमें फाइंड करना है इस स्टेटमेंट में अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर, तो व्हाट आई कैन से, यहां पर मैं स्टेट कर सकता हूं दिस इज इक्वल टू अल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर -2 अल्फा बीटा। ठीक है, अब आप देखिए अल्फा प्लस बीटा कितना गिवन है हमारे पास में, -1, तो दिस इज -1 स्क्वायर, तो -2 इंटू अल्फा इंटू बीटा इज -7। ठीक है, तो व्हाट यू कैन से, 1 प्लस 14, और 1 प्लस 14 हमारा आंसर कितना बना, 15। राइट, तो माई फर्स्ट स्टेटमेंट जिसमें हमें वैल्यू फाइंड करना है अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर का, तो व्हाट आई कैन से, वैल्यू ऑफ अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर इक्वल टू 15। सिमिलरली सेकेंडली आई एम सपोज टू फाइंड अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब। अब आप ये देखिए, अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब मीन्स ए प्लस बी होल क्यूब। करेक्ट, तो ए प्लस बी होल क्यूब इज ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस 3ab इंटू ए प्लस बी, ये इसके इक्वल होता है। ठीक है, अब आपको ए क्यूब प्लस बी क्यूब फाइंड करना है, तो व्हाट यू कैन से, ए क्यूब प्लस बी क्यूब इज इक्वल टू ए प्लस बी होल क्यूब -3ab इंटू ए प्लस बी, ये हमारे पास में एक तरह से फॉर्मूला हो गया इसका। करेक्ट, अब नाउ व्हाट आई एम सपोज टू फाइंड आउट अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब, तो देखिए आपको क्या पुट करेंगे, ये फॉर्मूला पुट करेंगे अल्फा प्लस बीटा का होल क्यूब, तो अल्फा प्लस बीटा इज -1, तो -1 क्यूब -3 इंटू अल्फा इंटू बीटा इज -7 एंड अल्फा प्लस बीटा इज -1। ठीक है, तो -1 क्यूब इज -1 एंड दिस विल बी -21, तो -1 एंड -21 विल बी -22। ठीक है, तो यहां से हम क्या कह सकते हैं, व्हाट वी कैन से, अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब इज इक्वल टू -22। राइट, तो ये हमारे स्टेटमेंट का आंसर बन जाएगा। तो इस तरह से हम फाइंड कर सकते हैं अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर विल बी 15 और अल्फा क्यूब प्लस बीटा क्यूब विल बी इक्वल टू -22। लेट्स टेक सम मोर एस्पेक्ट्स हियर। देखिए ये जो आपका कंसेप्ट है ये कई जगह पे यूज होता है, जैसे इफ यू हैव एनी क्वेश्चन इन विच रिलेशन इन द रूट्स इज गिवन, लाइक फॉर एग्जाम्पल आई स्टेट यू दैट वन इक्वेशन इज देयर 2x² माइनस mx प्लस 5 इक्वल टू 0, और हमें ये गिवन है रेशियो ऑफ रूट्स इज 2:3। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जो रूट्स हैं, रूट्स का रेशियो कितना है, 2:3 है, तो हमें क्या करना है, वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ m, ये हमारा क्वेश्चन है। सिंप्लीफाई करके वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ m। राइट, आप देखिए कैसे फाइंड करते हैं, ऐसा कोई भी स्टेटमेंट जहां पर हमें रूट्स का रेशियो गिवन है, जैसे यहाँ 2:3 गिवन है, तो हाउ टू फाइंड आउट, वी जस्ट अज्यूम द रूट्स, लेट्स से माई रूट्स आर, रेशियो इज 2:3, तो वी कैन अज्यूम द रूट्स एज 2α एंड 3α, ये हमने ऐसे अज्यूम कर लिया। तो एक बार हम लेंगे सम ऑफ द रूट्स, तो दैट विल बी 2α प्लस 3α, यू कैन से 5α, एंड अकॉर्डिंग टू द इंफॉर्मेशन सम ऑफ द रूट्स विल बी -b अपॉन a, तो दैट विल बी m अपॉन 2।
देखिए यहां से अल्फा का वैल्यू कितना हो जाएगा, एम अपॉन 10। ये मेरे पास एक रिलेशन आ गया, अल्फा इज इक्वल टू एम अपॉन 10। देन वी टेक द प्रोडक्ट ऑफ द रूट। तो प्रोडक्ट में क्या है, वी मल्टीप्लाई बोथ, सिंस आई हैव टेकन रूट्स टू बी 2 अल्फा एंड 3 अल्फा, तो आई मल्टीप्लाई बोथ 2 अल्फा इंटू 3 अल्फा, तो दिस इज इक्वल टू 6 अल्फा स्क्वायर। अब हमने अल्फा की जगह पुट किया एम अपॉन 10, ठीक है, स्क्वायर, दिस इज इक्वल टू सी अपॉन ए, तो सी अपॉन ए मीन्स 5/2, ठीक है, तो 6 इंटू एम स्क्वायर डिवाइडेड बाय 100 इक्वल टू 5/2, 2 विल गोन 50, 2 विल गोन 3, 2 विल गोन 25, तो फ्रॉम हेयर आई कैन से दिस एम स्क्वायर इक्वल टू 125 डिवाइडेड बाय 3 और एम इक्वल टू अनरूट ऑफ 125 डिवाइडेड बाय 3, ठीक है, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। मतलब आइडिया इज वेरी सिंपल कि किसी भी क्वेश्चन के अंदर वेयर एवर द रिलेशनशिप बिटवीन द रूट्स इज गिवन, जहां भी आपको रूट्स के बीच में कोई भी रिलेशनशिप गिवन है, चाहे हमें ये बता रखा हो कि रूट्स जो हैं एक दूसरे के ट्वाइस हैं, ठीक है, या इफ एनी रेशियो इज गिवन बिटवीन द रूट्स, तो ऐसे किसी भी स्टेटमेंट को सॉल्व करने का जो हमारा बेसिक प्रोसीजर है वो ये प्रोसेस है, इसे हमें फॉलो करना है और इससे हम अपने क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं, राइट। तो दिस इज द वे, बी वंस वी टेक द सम ऑफ द रूट्स एंड वंस वी टेक द प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स, ठीक है, तो वहां से फिर आप उनको दोनों को कंबाइन करके यू कैन गेट योर आंसर। लेट्स टेक वन मोर क्वेश्चन हेयर। इट्स गिवन दैट सपोज वन इक्वेशन इज देयर लाइक ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो, and it's given that alpha and beta are the roots of this equation. It's given that one root of the equation is thrice of other. One root of the equation is thrice of other. Okay. Using that relationship, we have to find the relationship between ABC. हमें ये बताना है कि ABC जो है वो आपस में कैसे related है, ठीक है, condition ये है कि वन रूट इज थ्राइस ऑफ द अदर। तो आप देखिए हाउ यू कैन प्रोसीड, आप सोल्व कैसे करेंगे इसमें, सोल्व करने का जो आपका प्रोसीजर है, सोल्व करने का प्रोसेस ये है कि जैसे हमें गिवन है वन रूट इज थ्राइस ऑफ अदर, लेट्स से वन रूट इज अल्फा, तो सेकेंड रूट विल बी 3 अल्फा, तो फर्स्ट आई टेक सम ऑफ द रूट दैट इज अल्फा प्लस 3 अल्फा माइनस बी अपॉन ए, और यू कैन से माइनस दैट वुड बी 4 अल्फा इक्वल टू माइनस बी अपॉन ए, और अल्फा इज इक्वल टू माइनस बी अपॉन 4 ए। तो ये हमने एक अल्फा का वैल्यू यहां से पुट कर लिया, ठीक है। फिर सेकेंडली हम क्या करते हैं, सेकेंड वी टेक प्रोडक्ट ऑफ द रूट। प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लाई बोथ अल्फा इंटू 3 अल्फा, तो प्रोडक्ट कितना आएगा 3 अल्फा स्क्वायर। अब 3 अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू सी अपॉन ए, ठीक है, तो सेकेंड केस से मेरा रिलेशनशिप आ गया 3 अल्फा स्क्वायर इक्वल टू सी अपॉन ए, राइट। अब जैसे हमें रिलेशनशिप फाइंड करना है बिटवीन ए बी सी, तो व्हाट आई विल डू, आई कैन रिप्लेस दिस अल्फा वैल्यू हेयर इन 3 अल्फा स्क्वायर, तो व्हाट आई कैन से 3 × -b/4a² इक्वल्स टू सी अपॉन ए, ये हमने ऐसे मेंशन कर दिया, ठीक है। अब देखिए यहां से कितना आ जाएगा, 3 × b² / 16a² इक्वल टू सी अपॉन ए, तो ए इज गोइंग टू बी कैंसल्ड आउट, तो आई कैन से 3b² इक्वल टू 16ac, ठीक है। तो ये एक तरह से क्या आ गया, दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन ए बी सी, ये हमारे पास में ए बी सी के बीच में रिलेशनशिप आ गया, ठीक है, और जो किस पॉइंट पर बेस्ड है, जो इस पॉइंट पर बेस्ड है कि अगर वन रूट ऑफ द इक्वेशन इज थ्राइस ऑफ द अदर है, तो इन दैट केस आई कैन से 3b² इज ऑलवेज इक्वल टू 16a × c। इस तरह से मतलब ये अब आपके पास में डिफरेंट वराइटीज ऑफ क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं यहाँ पर, जिसमें हमें रिलेशनशिप फाइंड करना है ए बी सी के बीच में, या कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट, कोई भी ऐसी चीज हमें जो यूज करनी है, so that we can apply here.
करेक्ट। अब देखिए इसमें दो और बड़े इंपॉर्टेंट से पॉइंट्स होते हैं। जैसे सपोज माय क्वेश्चन इज देयर एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है। कई बार आपको मेंशन होगा कि रूट्स आर रेसिप्रोकल टू ईच अदर, मतलब व्हाट्स गिवन टू अस, रूट्स आर रेसिप्रोकल टू ईच अदर, ठीक है। अब देखिए अगर रूट्स एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, इसका मीनिंग ये है कि अगर वन रूट अल्फा है तो सेकेंड रूट कितना होगा, 1/अल्फा। इफ रूट्स आर रेसिप्रोकल टू ईच अदर तो व्हाट आई कैन से, वन रूट इज अल्फा तो सेकेंड रूट वुड बी 1/अल्फा। तो यहां से प्रोडक्ट ऑफ द रूट क्या हो जाएगा, दैट इज ऑलवेज इक्वल टू वन। किसी भी स्टेटमेंट में जहां भी आपके पास में अगर कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में अगर हमें ये मेंशन है कि रूट्स आर रेसिप्रोकल टू ईच अदर, तो ये इम्प्लाइड है कि प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स होगा दैट इज ऑलवेज इक्वल टू वन। तो ये हमारा फर्स्ट केस है। सिमिलरली सेकंड केस जो है वो क्या है, वेयर इट्स मेंशन दैट रूट्स आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड। रूट्स क्या है, इक्वल इन मैग्नीट्यूड है बट अपोजिट इन साइन, बट अपोजिट इन साइन। अगर हमें ये कंडीशन गिवन है कि रूट्स आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन साइन, मतलब वन रूट इज अल्फा सेकेंड रूट इज माइनस अल्फा, ठीक है। अब देखिए दोनों रूट्स जो हैं वो मैग्नीट्यूड में तो इक्वल है, दोनों की वैल्यू देखें तो अल्फा ही है, ठीक है, बट देयर साइंस आर अपोजिट। तो वेन सच कंडीशन इज गिवन तो देयर इट्स इंप्लाइड दैट सम ऑफ द रूट इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो, क्योंकि आप दोनों को जब ऐड करेंगे तो सम ऑफ द रूट कितना होगा, जीरो होगा। तो वेन एवर इट इज स्टेटेड दैट रूट्स आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन साइन, तो देयर वी टेक दिस कंडीशन देयर सम इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो, करेक्ट। तो इस तरह से ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बनते हैं। लेट मी जस्ट टेक दिस स्टेटमेंट एंड ट्राई टू आंसर द क्वेश्चन। देखिए व्हाट्स गिवन हेयर, इट्स गिवन दैट वन इक्वेशन इज देयर क्वाड्रेटिक इक्वेशन दैट इज 2x² प्लस 4m प्लस 1 प्लस x प्लस ट्वाइस ऑफ 2m माइनस 1 इक्वल टू जीरो। इट्स गिवन दैट रूट्स आर रेसिप्रोकल टू ईच अदर, ठीक है, मतलब रूट्स जो हैं वो एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। अब रेसिप्रोकल का मतलब ये है कि वन रूट इज अल्फा तो सेकेंड रूट वुड बी 1/अल्फा। अभी आपको मैंने बताया कि वेन एवर इन एनी स्टेटमेंट दिस टाइप ऑफ कंडीशन इज गिवन कि रूट्स आर रेसिप्रोकल टू ईच अदर, तो वी कैन से प्रोडक्ट ऑफ द रूट इज ऑलवेज इक्वल टू वन। प्रोडक्ट कितना होता है, वन होता है। अब प्रोडक्ट ऑफ द रूट कितना होगा, सी अपॉन ए, तो आई कैन से ट्वाइस ऑफ 2m-1 डिवाइडेड बाय 2, दिस इज इक्वल टू 1। 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, तो 2m-1 इक्वल टू 1, और एल्स आई कैन से 2m इक्वल टू 2। और यहां से आप सॉल्व कर दीजिए, m का वैल्यू कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो आंसर टू माय क्वेश्चन विल बी ऑप्शन सी कि इफ इट इज मेंशन दैट रूट्स आर रेसिप्रोकल टू ईच अदर, तो वी कैन यूज दिस कंडीशन दैट वुड बी प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स विल ऑलवेज बी इक्वल टू 1, ठीक है। सिमिलरली लेट्स टेक वन मोर स्टेटमेंट हेयर। इट्स गिवन दैट ए इज ए सिंगल डिजिट प्राइम नंबर एंड बी इज एनी नेचुरल नंबर, ठीक है। अब व्हेन आई टॉक अबाउट सिंगल डिजिट प्राइम नंबर दैट मीन्स ए कैन बी 2, 3, 5, 7, only four options are there. How many equations of the form that is x square minus 4 root a into x plus 3b equal to 0 have both the real roots? Now both roots are real, it means d is greater than equal to 0. ठीक है, तो d is b square minus 4ac, तो b square is that would be 16a माइनस 4ac माइनस 12b इज मोर देन इक्वल टू 0, ठीक है। इट मीन्स आई कैन से 16a इज ग्रेटर देन इक्वल टू 12b, और एल्स आई कैन से 4a इज ग्रेटर देन इक्वल टू 3b।
ये कंडीशन हमारे पास आ गया, ठीक है। अब देखिए इसके बेसिस पे मुझे अपने क्वेश्चन का आंसर करना है कि व्हाट कैन बी माय आंसर। अब देखिए हम एक ही करके पुट करेंगे, लेट से ए इज टू, तो 4 टू द 8, 8 इज ग्रेटर देन 3b। अब b इज ए नेचुरल नंबर, तो व्हाट आर द पॉसिबल वैल्यूज ऑफ b, b कैन बी 1, b कैन बी 2, ठीक है। व्हेन आई पुट ए इक्वल टू 2, तो आई कैन से b कैन बी 1 और b कैन बी 2। इफ आई पुट ए इक्वल टू 3, तो दैट वुड बी 12b, तो दैट वुड बी 12, 12 इज ग्रेटर देन इक्वल टू 3b, तो b कैन बी 1, b कैन बी 2, b कैन बी 3 एंड b कैन बी 4। इफ आई पुट ए टू बी इक्वल टू 5, तो दिस विल बी 20 इज ग्रेटर देन 3b, तो b कैन बी 1 टू 6। एंड इफ आई पुट ए टू बी इक्वल टू 7, तो 7 फोर 28 इज ग्रेटर देन 3b, तो b कैन बी 1 टू 9, क्योंकि 9 इज 27, ठीक है। तो ये वैल्यूज मैं पुट कर सकता हूँ। तो अब देखिए अभी कितने पेयर ऑफ इक्वेशंस बन रही है, 2 प्लस 4 6, और 6 12 एंड 9 21। तो व्हाट आई कैन से, ऑप्शन सी इज माय आंसर। तो टोटल सच इक्वेशंस दैट आई कैन मेक हियर दैट वुड बी इक्वल टू 21, ठीक है। तो ये हमारे स्टेटमेंट का आंसर हो जाएगा, तो आंसर इज सेट टू बी 21, राइट। तो दिस इज ऑल अबाउट अवर टुडे सेशन। आई हैव जस्ट इंट्रोड्यूस्ड द रिलेशनशिप बिटवीन द सम ऑफ द रूट्स एज वेल एज द प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स। थैंक यू वेरी मच। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और उस पर आप वट एवर वीडियोज वी हैव अपलोडेड, नंबर ऑफ वीडियोज वी हैव अपलोडेड ऑन डिफरेंट टॉपिक्स ऑफ मैथमेटिक्स, रीजनिंग, इंग्लिश एंड जनरल अवेयरनेस। थैंक यू वेरी मच।